जन्म कुंडली में अगर बृहस्पति ग्रह बहुत बुरी तरह से खराब है तो उससे लक्षण क्या होंगे? आपको सांस, अस्थमा, कोल्ड, कफ जैसी दिक्कत होंगी घर में। इसके अलावा अगर बृहस्पति बहुत ही ज़्यादा खराब अवस्था में है तो पैरालाइज जैसे या जॉन्डिस जैसे भी आपको जो है बीमारियां हो सकती हैं। अब इसके लिए उपाय क्या करना है? इसके लिए 400 ग्राम चने की दाल 43 दिन जल प्रवाह करें। ये उपाय करके देखें, लाभ अवश्य होगा।